आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कैसे हम अपने स्मार्टफोन से ध्रुव राठी की तरह टेक्स्ट के साथ में साउंड इफेक्ट और ग्लिच इफेक्ट लगा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन करना है। यहाँ पे आपको क्रिएट न्यू में क्लिक करके यहाँ से आपको अपना एस्पेक्ट रेशियो लेके और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो भी आपको अपने बैकग्राउंड में वीडियो या इमेजेस रखना है सिंपली यहाँ पे आपको उसको ले लेना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं एक बैकग्राउंड इमेज ले लेता हूँ। इसके बाद इसकी लेंथ को थोड़ी लंबी कर देता हूँ। इसके बाद सिंपली जाना आपको लेयर में, फिर जाना आपको मीडिया में और यहाँ पर आपने जो भी वीडियो रिकॉर्ड कर रखा है ग्रीन स्क्रीन के सामने बैठकर सिंपली यहाँ पे आपको उसको ले लेना है। इसके बाद जाना आपको सिंपली इसके क्रोमा की में यहाँ पे इसको इनेबल कर देना है और यहाँ पर देख रहे हैं 2 पॉइंट है, इनको हमें ऐसे एडजस्ट करना है जिससे कि इसका बैकग्राउंड पूरा ब्लैक हो जाए और बॉडी पूरी वाइट हो जाए। इसके बाद सिंपली जाना आपको डिटेल कर में या एक को हमें अप करना है, एक को हमें डाउन कर देना है। इसके बाद सिंपली जाना है हमें लेयर में, फिर जाना है हमें टेक्स्ट में और यहाँ पे जो भी आप बता रहे हैं वो चीज़ यहाँ पे आपको लिख देना है। इसके बाद सिंपली आपको डबल ए में क्लिक करना है। यहाँ से इसका आपको फॉन्ट चेंज कर लेना है और इसका साइज थोड़ा बड़ा कर लेना है। इसके बाद सिंपली जाएंगे आप इसके आउटलाइन में और यहाँ से इसका आउटलाइन को हमें इनेबल कर लेना है। सेम इसी तरह से जाएंगे हम इसके शैडो में, यहाँ से इसका शैडो को इनेबल कर लेंगे और यहाँ से हम इसका कलर भी चूज कर सकते हैं। इसके बाद जाएंगे हम 3 डॉट में, यहाँ पे हमें सेंड टू बैक में क्लिक कर देंगे तो हमारा कैरेक्टर के जो बैक साइड में चला जाएगा। इसके बाद जाएंगे हम लेयर में, फिर जाएंगे हम इफेक्ट में और यहाँ पे हम जो इफेक्ट यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है क्रोमैटिक ग्लिच। तो सिंपली हम इसको यहाँ पे ले लेंगे। इसके बाद हमें इसके सेटिंग में क्लिक करनी है। यहाँ से हमें इसके स्ट्रेंथ को थोड़ी कम कर लेना है। इसके बाद हम अपने प्लेट को यहाँ पे लेके आएंगे थोड़ा सा आगे और हमें बीच में से इसको हम स्प्लिट कर लेंगे। एंड में भी हमें ऐसे ही करना है और जो बीच का पार्ट है इसको हमें सिंपली डिलीट कर देना है। इसके बाद आपको अपनी वीडियो लेयर में क्लिक करना है और उसके बाद जाना आपको 3 डॉट में और यहाँ से हम ब्रिंग टू फ्रंट में क्लिक कर देंगे तो आपका जो वीडियो लेयर है वो फ्रंट में आ जाएगा। इसके बाद जाएंगे हम ऑडियो में और फिर जाएंगे हम यहाँ पे देखिए एक साउंड इफेक्ट का यूज़ करने वाले हैं ग्लिच वाला। तो उसका नाम आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ग्लिच क्रैकलेस करके इसका नाम है। ठीक है, तो सिंपली आप गूगल में जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस साउंड इफेक्ट का नाम है ग्लिच क्रैकलेस। इसके बाद हम इस साउंड इफेक्ट को डुप्लीकेट कर लेंगे और जो दूसरा जगह पे हमारा इफेक्ट है वहाँ पे हम इसको ले जाएंगे और वहाँ पे भी सेम ऐसे हमें लगा देना है। तो इसी तरह से आपको अपनी वीडियो में जहाँ पे आप टेक्स्ट यूज़ कर रहे हैं और ग्लिच इफेक्ट को आपको लगाना चाहते हैं तो सेम ऐसे आप वहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये तो आप सीख लिए कि टेक्स्ट के साथ में हमें साउंड इफेक्ट और ग्लिच इफेक्ट कैसे लगाना है। अगर आपको ये सीखना है कि ट्रांजिशन इफेक्ट में ग्लिच इफेक्ट और साउंड इफेक्ट कैसे लगाना है तो लेफ्ट वाली वीडियो में क्लिक कर लीजिए।